सभी का स्वागत है योग और स्वास्थ्य पर आधारित हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, ये कार्यक्रम हम आपके लिए लेकर आए हैं ताकि आप अपने जीवन में, अपने दिनचर्या में रहते हुए अपने आप को स्वस्थ बना सकें। बहुत ज़्यादा आपको अलग से मेहनत ना करनी पड़े, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है जब हम स्वस्थ होते हैं, जब हम एक सामान्य जीवन में होते हैं, तो हम ये भूल जाते हैं कि हमें ध्यान क्या कुछ रखना है और अपने मन के मुताबिक, क्योंकि मन बहुत चंचल होता है, अपने मन के मुताबिक अपना खान पान करते हैं, जीभ के स्वाद के मुताबिक हम उन लजीज व्यंजनों को चुनते हैं और उनको एक तरह से अपने हिस्सा बना लेते हैं। दिनचर्या का, रोजमर्रा का जो जीवन है हमारा, उसका हिस्सा बना लेते हैं। तभी परेशानियां फिर शुरू होती हैं। और यदि हम जब बीमार पड़ते हैं, जब भी किसी रोग से ग्रसित होते हैं, बीमार पड़ते हैं, तभी हमें फिर याद आता है कि हमें क्या कुछ करना चाहिए था, किन उपचारों को हमें करना चाहिए था। फिर उन उपचारों को लेकर हम एक तरह से पूरा डेडिकेशन दिखाते हैं, एक मिशन बनाते हैं कि हमें उसे ठीक करना है। परंतु अगर आप अपने सामान्य जीवन में सावधानियां रखें, लापरवाहियों को दूर करें, लापरवाहियां ना रखें और कुछ उपचार हैं जिनको आप समय समय पर करते रहें, तो यकीन माने आपको रोग होगा ही नहीं। आप अपने आप को हमेशा निरोगी बना सकते हैं, क्योंकि सावधानी हमेशा आपको बरतनी है। और वो क्या कुछ है सावधानियां, कैसे आप रोगों से बच सकते हैं, क्या है वो उपचार, वो इस कार्यक्रम में बताए जाते हैं। रोजाना अलग अलग विषयों पर चर्चा होती है। आज के इस अंक में भी हम एक ऐसे ही विषय पर बात करेंगे। तो इससे पहले कि कार्यक्रम को शुरू करें, आप सभी से अनुरोध है कि आप जब भी इस कार्यक्रम को देखने बैठते हैं तो कॉपी और पेन भी साथ में जरूर लेकर बैठें। जो भी नुस्खे उपचार आपको बताए जाए उनको आप लिख जरूर लिया करें। तो आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज के मुख्य विषय पर चर्चा। गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे खांसी को लेकर, लेकिन सामान्य खांसी नहीं, एक ऐसी खांसी जिसे सूखी खांसी के तौर पर हम जानते हैं। और जब व्यक्ति खांसता है तो ऐसा लगता है जैसे कुकुर खांसी होती है या कौआ खांसी, बहुत सारे अलग अलग अपनी भाषाओं में इसको बताते हैं। सूखी खांसी यानी जिसमें ना तो बलगम निकल रही है लेकिन सीने में दर्द जरूर होता है। और ये किस तरीके की खांसी है, कितने समय बाद एक सामान्य खांसी इस खांसी में तब्दील हो जाती है? देखिए, कुकर खांसी होने का मुख्य कारण है कि आपकी सांस की नाड़ी में और फेफड़ों में, जैसे पाँव में ब्याई जाती है ऐसे ब्याई फट जाती है। अच्छा। आपके गलत खान पान की वजह से। जब हम सांस लेते हैं, जो ऑक्सीजन अंदर जाती है उसमें नमी नहीं, खुश्की है ऑक्सीजन में, तो दरार बढ़ जाती है। दरार बढ़ती तो हमें भयंकर खांसी उठती है। और खांसते खांसते कईयों को तो ऐसा होता है पेशाब ही निकल जाता है। बिल्कुल। अब मेरे पास ऐसे बहुत रोगी आए हैं जो कि कहते ही क्या करें, जब खांसी उठती, रुकने का नाम लेती, पेशाब भी निकल जाता है। बिल्कुल। तो इस खांसी के लिए हमारे पास एक ने ऐसे सैकड़े नुस्खे हैं, परंतु नुस्खा वही अपनाना चाहिए जो आसान हो और जो आप आराम से कर सकें। कुकर खांसी के लिए 3 चीज़ों की जरूरत पड़ती है। गाय का घी, बेल के पत्तर और शहद। आप 50 ग्राम बेल के ताजे पत्ते लाएं, धो के पीस के चटनी बना लें। इस चटनी को आप 100 ग्राम गाय के घी में भूनना है और धीमी आंच पे भूनना, तेज आंच पे नहीं भूनना, और ढक्कन दे के भूनना। जब उसमें डालेंगे घी में तो पत्ते नीचे नहीं लगेंगे, धीमी आंच पे वो आस्ता आस्ता जल जाएंगे, उसके अंदर राख बन जाएगी किस्म की। जब पत्ते जल गए, आपने देख लिया, और ढक्कन दे के आपने रखा था, भाप नहीं निकलने दी, उसके जो भाप थी वो घी के अंदर ही पत्तों के साथ ही जज्बा ढक्कन देने से
अब ठंडा होने के बाद इसको पीस के पाउडर बना रहे हैं इसका। अब इस पाउडर में से 2-2.5 ग्राम पाउडर लिया और दोबारा पत्तों का रस निकाला 1 चम्मच उसमें मिला दिया है और इसमें 1 चम्मच शहद मिला दिया। अब इसके चाटने से जो सांस की नाली में फेफड़ों में ब्याही जैसा चीरा गया था, जिससे खुश्क ऑक्सीजन जाके रगड़ा खाते थे और खांसी उठती थी, वो भर जाएगी। अब आपको खांसी नहीं उठेगी। ये 3 खुराकें आपने प्रतिदिन लेनी, एक सुबह, एक दोपहर, एक शाम के टाइम, और 3 दिन में आपकी वो खांसी ऐसे समाप्त हो जाएगी जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत होती है। परंतु खान पान पे पूरा परहेज रखना पड़ेगा। खान पान पे इसमें गेहूं का आटा नहीं लेना आपने, चना, सोयाबीन, बाजरा, मूंग, मोठ, चुलाई, सिंगाड़े, ये अपनी इच्छा के अनुसार कोई चीज़ बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। ऐसे सब की मात्रा बराबर की जाए तो सोने पे सुहागा। अब इसमें 50 ग्राम अजवाइन भून के और 100 ग्राम तिल भून के मिलाने, परंतु सब नाजों को लेके पहले धो लेना, फिर सुखा लेना, सुखाने के बाद इनको मिलाना। अब इनका जो आटा पिसाना, वो ऐसे मोटा आटा पिसाना जो हाथ में लेके ऐसे सर के, और आटे को छानना नहीं। जितनी भूखा उतना ही आटा लेके सख्त गूंद के खुले पानी में रख दें। इतने में दाल सब्जी जो भी आपने खानी है उसमें सिंधा या काला नमक, काली मिर्च, हल्दी डालनी और कोई चीज़ नहीं डालनी, न छौंक लगाना। और दाल सब्जी यदि मिट्टी के बर्तन में बनाए, सोने पे सुहागा, नहीं तो स्टील का बर्तन या पीतल का कलईदार या तांबे का कलईदार, उसमें बना लें। ये आ गया आपका नया बिरला ऑफिस पेंट, नया इंटीरियर पेंट। नॉट स्मार्ट, नॉट स्मार्ट। राघव भैया टेक स्टार्टअप के। जब आपकी दाल सब्जी पक जाए तो आटा जो आपने सख्त गूंद के पानी में रखा उसको निकालें। वो आटा आपका मुलायम हो गया, जो उसके कण थे वो सारे टूट गए। अब इसकी रोटी आपने ऐसे बनानी जैसे बाजरे की रोटी होती, मक्की की रोटी से पतली और चपाती थोड़ी मोटी। और गर्म गर्म रोटी थाली के अंदर डाल के जो भी दाल सब्जी आपने बना रखी है वो ऊपर से डाल दें। अब 10 मिनट तक इसको रचने दें उसमें। इतने में 2 गिलास उबाला हुआ पानी जो आपने रखा था, जिसका टेम्परेचर 15 से 18 डिग्री आ गया है, उसमें लहसुन, प्याज, अदरक तीनों को पीस के 2 चम्मच रस निकालें, 1-1 चम्मच दोनों गिलासों में मिला दें। और जो लहसुन, प्याज, अदरक का कचरा बचा था उसको आप जो रोटी खा रहे हैं वो दाल सब्जी में मिला के खाएँ आप। इसके खाते खाते 2-4 ग्राही खाना खाया, 2 घुट पानी पिया, पूरा 1 घंटा लगेगा। 1 घंटे खाना खाने के बाद दातन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए आप वज्रासन बैठ जाएं। फिर वज्रासन से उठ के कम 20 से 25 मिनट थोड़ी आप सैर करें। फिर आधे घंटे के लिए आप सब आसन लेट जाएं। फिर 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। फिर सब आसन लेट करके बाईं साइड को करवट लेके आप उठेंगे। आपको शरीर में इतनी चुस्ती होगी जैसे आप 8 घंटे की निद्रा पूरी करके उठे। आपका खाना ही बड़ा अच्छा पचेगा और शरीर में किसी किस्म का आलस नहीं रहेगा। अब आपको खांसी नहीं उठेगी। अब खाना खाने के घंटे 1.5 घंटे बाद जो आपने सुबह की खुराक के बाद दूसरी खुराक लेनी उसको ले लें। परंतु खाना जो दिन का 12 बजे से पहले पहले होना चाहिए। 11 बजे खाने लगे 12 बज जाएंगे,
10 बजे खाने लगे 11 बजेंगे। खाना खाने के घंटे 1.5 घंटे बाद फिर इसको लेके फिर शाम को दिन नाश्ता होने से पहले खाना खा लेना। तरीका यही है खाने का जो दिन का था। परंतु शाम का जब आप वज्र आसन से उठेंगे तो आपको सैर कम से कम आधा से पौना घंटा करनी पड़ेगी। उसके बाद आपको लेटने की आवश्यकता नहीं उस टाइम। फिर आप परिवार में, आड़ पड़ोस में, रिश्तेदार में जो बातचीत करनी करिए और ठीक 9 से 10 के अंदर सो जाएं। सुबह 4 बजे पेट में ऐसे अलार्म लगे जैसे घड़ी में लगता है और एकदम उठ जाना और एक ही प्रेशर में पूरा पेट साफ हो गया। यदि आलस किया उठने में तो कपड़े भी खराब हो जाए। ये भी इसका नियम है। तो गुरुजी, ऐसे में जब कहते हैं कि इस तरीके की खांसी अगर सही समय पर ध्यान ना दिया गया तो ये एक बड़े रोग का भी रूप ले लेती है, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं जो एक सरकारी अभियान भी चलता है कि 3 हफ्ते से अधिक खांसी टीबी हो सकती है। तो क्या वो यही सिम्टम्स होते हैं? देखिए, टीबी में और इसमें कोई अंतर नहीं है। अच्छा। टीबी में बलगम सूखता है और सांस की नाली में, फेफड़ों में दरार आ जाती है। तो क्या हम यूं कह सकते हैं कि टीबी का इलाज भी इसी तरीके का हो सकता है, जो आप उसको उस टीबी का भी इलाज देते हैं? चाहे 20 साल पुरानी टीबी है, 1 महीने से ज़्यादा का मेरे पास इलाज नहीं है। महीने में टीबी समाप्त हो जाती है। अच्छा। संसार में ऐसा कोई रोग नहीं है जिसका मेरे पास उपचार नहीं है। बच्चा है, बूढ़ा है, जवान है, मर्द है, औरत है, नब्ज में जो बीमारी मिली सब दवाइयाँ देनी पड़ती हैं। यदि रोगी दवाई नियम से खा लेता है, परहेज करता है, तो जब तक वो बद परहेजी नहीं करे दोबारा किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ती। क्योंकि टीबी तो बहुत ज़्यादा ही बड़ा खतरनाक रोग माना देखिए, जाता है। ये टीबी है डॉक्टरों के लिए, अच्छा। मेरे लिए तो एक खिलौना है। मेरे पास कोई भी रोग है जो ईमानदार से दवाई खाता, परहेज करता, उसका 1 महीने या 1.5 महीने से फालतू दवाई नहीं खानी पड़ती। क्योंकि जड़ी बूटियाँ, इलाज तो जड़ी बूटियाँ करती, मैं थोड़ा नहीं करता। और मुझे 10,000 जड़ी बूटियों को पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। और मेरी अपनी फार्मेसी दवाइयाँ बनाने की, दवाइयाँ रजिस्टर्ड है, पेटेंट है, इनका साइड इफेक्ट कोई नहीं है। तो बिल्कुल दर्शकों, ये जो समस्याएं हैं ये बिल्कुल ठीक होंगी और इसके लिए आपको स्वस्थ विचार आश्रम आने के लिए गुरुजी ने सलाह दी है। ऐसे में जब बड़े रोग हो जाते हैं तो स्वस्थ विचार आश्रम आ सकते हैं। हालांकि सही समय पर यदि आपने ध्यान दिया तो आप घरेलू उपचारों के माध्यम से अपने इस समस्या को, इस रोग को ठीक कर सकते हैं। परंतु स्वस्थ विचार आश्रम उन्हीं रोगियों को बुलाया जाता है या उन्हीं के लिए कहा जाता है जो अपने शुरुआती दौर को खो चुके हैं या बिता चुके हैं, क्योंकि जब रोग बढ़ जाता है तब फिर औषधियों के माध्यम से ही उपचार संभव होता है। तो इसीलिए आप इन उपचारों को ज़रूर याद रखें और कभी भी ऐसे रोग यानी खांसी जैसा या सूखी खांसी शुरू हो तो तुरंत इन उपचारों को करके आप अपने रोग को जड़ से समाप्त कर सकते हैं। और दर्शकों, यदि आप इस कार्यक्रम से अभी जुड़ना चाहते हैं, कोई भी ऐसा सवाल जो आपके जहन में है, मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं या आप हमें व्हाट्सएप के जरिए भी अपना मैसेज भेज सकते हैं। फिलहाल आगे